आपको कोई बात इतनी बड़ी नहीं लग सकती और आपको ऐसा लगता है कि सामने वाला ऐसे क्यों रिएक्ट कर रहा है, इतनी भी कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसा भी नहीं है। अरे आपके लिए नहीं है। जो गलत करता है ऐसे भी उसको बात बड़ी कभी लगती नहीं है। जिसके साथ गलत होता है उसको बड़ी लगती है, उसको तकलीफ होती है और उसको उभरने में समय लगता है। तो जिसने गलत किया है वो तो कहेगा ही बात इतनी बड़ी नहीं है, बात इतनी बड़ी नहीं। तुम्हारे साथ हुई होती तब समझ में आता कितनी बड़ी और कितनी छोटी है। इसलिए कभी भी किसी भी अगर आपने गलती करी है तो ये सोचकर आकलन मत करिए कि वो बात आपको कितनी बड़ी छोटी लग रही है। जिसको तकलीफ हुई है उससे पूछिए। आपको कोई बात